जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। जैसा कि हमने पहले आपको बताया है कि एक हमने वीडियो बनाई थी पहले कुछ दिन पहले कि बच्चे थे खरगोश के, वो छोटे थे पहले। अब 15-20 दिन के बाद हम फिर बना रहे हैं। तकरीबन ये 15-20 दिन के हो चुके हैं। अभी है तो अपने घोंसलों के घरों के अंदर ही। इनकी माता जो है उनको अंदर ही खाना छाना खिलाती है, अर्ज अंदर ही हो जाता है इनका। बाकी जो खरगोश हैं वो बाहर हैं। मौसम ठंडा है तकरीबन हमारे पास अभी जुलाई, क्योंकि अगस्त लग चुका है, अगस्त के 8-10 दिन गुजर चुके हैं, जिसकी वजह से मौसम काफ़ी ठंडा है, जिसकी वजह से इनको भी काफ़ी आरामदेह और सुकून ज़िंदगी मिल रही है। ये पंखा हमने इन्हीं के लिए लगाया हुआ है। इन्हीं के रूम का टेम्परेचर बरकरार रखने के लिए हमने ये पंखे का इंतज़ाम किया। एक पंखा इधर लगा हुआ है, एक पंखा इधर लगा हुआ है। गर्मियों के मौसम में इनके लिए पानी, पंखा, रूम का टेम्परेचर, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। क्योंकि परिंदों ने आपको बोल के नहीं बताना कि हमें फ़लाँ चीज़ चाहिए या फ़लाँ चीज़ की ज़रूरत है। आपने ख़ुद ही महसूस करना है और ख़ुद ही उनके लिए सारा इंतज़ाम करना है। ये तोते हैं, ये भी बहुत ही सेंसिटिव सा परिंदा होता है और इनको भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है ठंडे माहौल की, गर्मियों के अंदर सर्द माहौल की और सर्दियों के अंदर गर्म माहौल की। अगर आपने ये सारे शौक़ पूरे करने हैं, रखने हैं, तो इनका ख्याल रखना भी आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनका ख्याल रखना भी आपके लिए लाजमी है। कोई भी चीज़ रखें आप, परिंदा रखें, जानवर रखें, कोई भी चीज़ रखें, तो उसका जब तक आप ख्याल नहीं रखेंगे वो नशोरमा नहीं करेगा, ग्रोथ नहीं करेगा। जैसे अभी गर्मी का मौसम है, अभी हमारे पास इतनी गर्मी भी नहीं है, तकरीबन कोई 33-34 हमारे पास टेम्परेचर है, लेकिन उसके बावजूद भी हमें थोड़ी थोड़ी सी गर्मी महसूस हो रही है। हमने इधर पंखा लगा दिया, ये पंखा चल रहा है और ये पंखा इधर लगाया हुआ है, ये बंद है अभी। ये देखिए जी, ज़्यादा गर्मी होती है इसको भी चला देते हैं। इसके चलाने का फ़ायदा हमें ये है कि इस तरफ जाली है तो हवा क्रॉस होती रहती है, जिसकी वजह से अंदर का जो माहौल है वो ठंडा रहता है। एक जाली हमने इधर लगाई हुई है, एक इधर लगाई है, एक इधर लगाई है। सिर्फ़ एक दीवार को छोड़ के तीनों दीवारों के अंदर जाली हैं, जिसकी वजह से ये हल्की सी भी हवा आती है तो क्रॉस होती रहती है। इनका जो टेम्परेचर है वो बिल्कुल एक्यूरेट रहता है। ये हमने बॉक्सेस भी अभी लगाए हैं, पहले बॉक्सेस हमने गर्मियों के अंदर उतार दिए थे। वजह ये थी कि गर्मियों के अंदर ये जो तोते हैं ये अंदर दाखिल होकर बैठ जाते हैं, अंदर जाके बैठ जाते हैं। गर्मी की वजह, शिद्दत की वजह से, दम घुटने की वजह से तो ये मर भी सकते हैं, इसलिए हमने ये इनका जो उतार दिए थे बॉक्सेस। अभी हमने इनके बॉक्सेस लगाए हैं क्योंकि अभी इनका सीज़न स्टार्ट हो रहा है ब्रीडिंग का। पिछली मरतबा ये बॉक्सेस या पिछली मरतबा इसी के अंदर इन्होंने अंडे दिए थे कुछ जिन्हें बर्ड्स ने, तो इसलिए हमने इसके ऊपर ये डेट वगैरह मेंशन की है। ये ब्रीड का नेम लिखा हुआ है कि इसके अंदर अंडे पड़े हैं, उसके ऊपर नंबर लिखे हुए हैं। तो अभी जैसे ही इनका सीज़न स्टार्ट हो रहा है फिर दोबारा बच्चे देंगे, इसी मंथ के अंदर अंदर ये इंशाल्लाह बच्चे दे देंगे, क्योंकि सीज़न स्टार्ट हो रहा है इनका। तो ये बच्चे इसी मंथ के अंदर इनके ब्रीडिंग होना शुरू हो जाएगी, इसलिए इनका ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पंखे का ख्याल रखें, नीचे पानी का छिड़काव करें। अब ये नीचे हैं, चलो ये तो ऊपर बैठ गए हवा के अंदर, ये नीचे हैं, ये ज़मीन भी गर्म होती है, इसलिए नीचे पानी का छिड़काव वगैरह किया जाता है। इनके लिए पानी अलहदा रखा हुआ है, इनके लिए पानी अलहदा रखा हुआ है, इनके लिए खाना अलहदा रखा हुआ है और इनके लिए जी खाना अलहदा रखा हुआ है। ये घास वगैरह इनके लिए अलहदा है। मकसद बताने का यही है कि आपने कोई चीज़ भी रखी हुई है ना, उसका आपको ध्यान खुद ही रखना पड़ेगा। परिंदों ने आपको बोल के नहीं बताना। ये सदका जारिया भी है, सवाब भी है और आपके ऊपर लाजिम भी है। ये देखें, जैसे ये आधा अंदर है आधा बाहर है, यह वैसे अंदर दाखिल होकर बैठ जाएगा। अगर हम इनको बाहर नहीं निकालेंगे, इनको नहीं देखेंगे, तो दम घुटने की वजह से ये अंदर का अंदर ही बैठा रहेगा और फिर हमें इसे उठा के बाहर फेंकना पड़ेगा। लेकिन अगर हम इसे घंटे 2 घंटे के बाद देखते रहेंगे तो फिर हमें पता लग जाएगा कि इसकी जो अंदर का टेम्परेचर है वो कैसे है, सांस कैसे इसका आ रहा है। गर्मी के तो ये हाल है, देखें ये कैसे हाँफ कैसे रहे हैं, इनका सांस कैसे फूल रही है गर्मी की वजह से। गर्मी की शिद्दत तो इतनी है। तो दोस्तों, आप आज की वीडियो में आपको एक तो ये बॉक्सेस दिखाने थे कि हमने ये बॉक्सेस न्यू लगा दिए हैं कि जिस दोस्तों ने भी ये
पैरेट वगैरह रखे हुए हैं वो भी लगा दें, बॉक्सेस वगैरह लगा दें, क्योंकि अभी बॉक्स का सीज़न आ चुका है। और जिन्होंने नहीं रखे, जिन्होंने नहीं पता, वो भी हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या ज़हीर फैंसी वर्ल्ड है, उसके बाद फैज़ान पेट व्लॉग्स है, इनका आप यूट्यूब के ऊपर विज़िट कर सकते हैं। चैनलों के ऊपर यूट्यूब पे हमारा चैनल है फैज़ान पेट व्लॉग्स के नेम से। तो यहाँ पे आपको हर इन्फॉर्मेशन वीडियो मिलती रहेगी परिंदों के हवाले से। जो चीज़ हमारे पास है उन चीज़ के हवाले से आपको ये इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो आज हमने यही बताना था आपको। गर्मी जैसे जा रही है, सावन का महीना लगा हुआ है, इस महीने के अंदर बहुत ज़्यादा हबस होती है। हबस में अपने परिंदों को ज़्यादा से ज़्यादा बचाएँ, इनको पानी का छिड़काव करें, ठंडे माहौल में रखें, पंखे लगाएं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों, इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर दोबारा हाज़िर होंगे एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।